बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डार्क सैटेलाइट पर नज़र दौड़ाएं तो आने वाले वक्तों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ मुल्क के बलई वस्ती इलाकों में वक्फे वक्फे से मज़ीद बारिशों की पेश गोई की जा रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मरतूब हवाएँ सिंध मुल्क के बलई इलाकों में दाखिल हो रही हैं, जो 11 सितंबर से लेकर बलई वस्ती इलाकों में मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेंगी। और ताज़ा मगरबी हवाओं का एक सिलसिला जो कि 15 सितंबर से लेकर मुल्क में इलाकों में दाखिल होने के तवक्को, जिसके ज़रिए असर सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के इलाके मुतासर होंगे, जिससे मज़ीद वक्फ वक्फे से मज़ीद आंधी और बारिश की पेशगोई की जा रही है। अक्सर इलाकात में दीगर नुमा इलाके तो मौसम ज़्यादातर खुश्क रहने के इम्कान हैं। 2 दिन से